आज दोस्तों आज बात करेंगे बोट एंड स्ट्रीम का। ये ज़्यादातर हर कम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देखते हैं ये रेलवे के क्वेश्चन में जो पूछे गए थे क्वेश्चन। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, धारा के अनुकूल एक नाव 15.5 किलोमीटर पर हार्स एवं धारा के प्रतिकूल 8.5 किलोमीटर पर हार्स की रफ्तार से चलती है। धारा की रफ्तार फाइंड कीजिए। यहाँ पर धारा की रफ्तार कितनी स्पीड में पानी का बहाव है। तो देखिए दोस्तों, इसमें आपको सॉल्व कैसे करने का है। इस चारों ऑप्शन में कौन सा करेक्ट आंसर है पता करते हैं। तो देखिए दोस्तों, कभी भी बोट का डायरेक्शन और वाटर का डायरेक्शन, ठीक है, एक ही मतलब सेम डायरेक्शन में हो तो ये दोनों के बीच प्लस होता है, ठीक है। और यदि बोट का डायरेक्शन इस साइड और वाटर का डायरेक्शन इस साइड हो तब इस दोनों के बीच माइनस लगता है, ठीक है। तो प्लस और माइनस कब लगता है तो याद रखिए, जब वाटर और बोट का सेम डायरेक्शन हो तो उसमें प्लस, और जब अपोजिट डायरेक्शन हो एक दूसरे के तो बीच में माइनस होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन देखिए क्या है। यहाँ बोला गया है धारा के अनुकूल नाव 15.5 किलोमीटर पर हार्स की स्पीड से चल रहा है। मतलब धारा के अनुकूल मतलब बोट और वाटर दोनों सेम डायरेक्शन में है 15.5 किलोमीटर। तो यहाँ लिख देते हैं 15.5 किलोमीटर पर हार्स। क्लियर। अब प्रतिकूल मतलब सेम डायरेक्शन में नहीं है, अपोजिट डायरेक्शन में है, तो उसका स्पीड जो है 8.5 किलोमीटर पर हार्स है। क्लियर। तो यहाँ पर कैसे सॉल्व करके हम निकालेंगे धारा की रफ्तार, वाटर का जो रेंज है, स्पीड है कितना है। तो चलिए यहाँ देखिए, ये दोनों प्लस माइनस से कैंसिल हो गया, ये हो गया 2b मतलब, और यहाँ पर 15.5 में 8.5 ऐड कर दीजिए तो होता है 20.24 ठीक है। तो यहाँ पर b इक्वल टू 24 बाद में 0 है तो 24 हुआ, यहाँ चले गया नीचे 2 और कैंसिल किए 12 आया। अब यहाँ देखिए बोट प्लस वाटर इज इक्वल टू 15.5 है, ठीक है। तो हमें तो ये बोट का स्पीड निकला, तो बोट का स्पीड 12 निकल गया है और वाटर का स्पीड निकालना है हमें। यहाँ वाटर की स्पीड का जगह वैसे छोड़ देते हैं और W इज इक्वल टू 15.5, ये 12 इधर चले आया तो माइनस हो जाएगा, तो आ गया यहाँ पर 3.5 किलोमीटर पर हार, मतलब वाटर का स्पीड रफ्तार। क्लियर। और इसे शॉर्ट में फाइंड कर सकते हैं इस तरह भी 1/2, ठीक है। इसे शॉर्ट में बनाना हो तो दोनों के स्पीड को जब रफ्तार पूछा जाए और इस टाइप से क्वेश्चन हो तब इस दोनों के स्पीड को आप माइनस कर दीजिए और 2 से डिवाइड कर दीजिए। तो यहाँ 15.5 में 8.5 माइनस कर देते हैं तो कितना आ जाता है 7.0, और उससे 2 से डिवाइड कर देते हैं। यहाँ पॉइंट उड़ा दिए तो नीचे 0 कैंसिल हो गया, तो 7/2 तो कितना हो जाएगा 7 का हाफ 3.5 किलोमीटर पर हार्स। इस तरह भी ये फाइंड हो सकता था, ठीक है। लेकिन जब यही क्वेश्चन रहे तब कि मतलब एक धारा के अनुकूल नाव का स्पीड हो और प्रतिकूल रहे तो वो दोनों के बीच में माइनस करके 2 से डिवाइड कर देते हैं तो हमारा धारा की रफ्तार फाइंड हो जाता है। तो इस तरह हम सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं दोस्तों मंडे को, और मंडे को मिलते हैं जिसमें मैं हाइट एंड डिस्टेंस चैप्टर जो जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे गए हैं उन सभी को क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, बाय बाय एंड टेक केयर।